एक छोटा सा पपी था जिसे कोई पसंद नहीं करता था। वो हर दिन दूसरों को खेलते हुए देखता और चुपचाप एक कोने में बैठा रहता। अमीर और घमंडी कुत्ते उसका मजाक उड़ाते थे क्योंकि उसके पास कुछ नहीं था। एक दिन बारिश में वही पपी सबके लिए खाना ढूंढ कर लाया। जब सब भूखे थे वही काम आया। तब सबको समझ आया कि अमीरी से नहीं, दिल से इंसान या जानवर बड़ा बनता है। उस दिन के बाद वही पपी सबका सबसे अच्छा दोस्त बन गया।